सर्दियों में कड़कड़ाती ठंड में चाय का जिक्र न हो तो ये कैसे हो सकता है। अमीर हो या गरीब, चाय हम भारतीयों का सबसे पसंदीदा ड्रिंक है। हम भारतीयों की छोटी मोटी बीमारियां तो चाय से ही ठीक हो जाती है। चाय कई तरह की होती है, जैसे अदरक वाली, इलायची वाली, मसाले वाली, तुलसी वाली और गुड़ वाली। आप गुड़ वाली चाय पीते हैं तो बहुत बढ़िया है। अगर नहीं पीते हैं तो इसके फायदे जानकर आज ही पीना शुरू कर देंगे। तो चलिए फिर वीडियो में आपको गुड़ की चाय बनाने की तरीका बताते हैं।